यूपी फास्ट न्यूज में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं संपादक प्रमोद शंखधार की खास रिपोर्ट। खाना बनाते वक्त चिंगारी से लगी आग, घरेलू सामान जलकर राख। थाना दियुरिया क्षेत्र के गांव सिंधोरा बिंदुआ में बीती शाम 8 बजे कुसमा देवी पत्नी टीकाराम चूल्हे पर खाना बना रही थी कि चूल्हे से अचानक उठी चिंगारी ने घर को तहस नहस कर दिया। छप्परपोश घर जलकर राख हो गया। इससे पहले कि परिजन कुछ समझ पाते तब तक सब कुछ जलकर राख हो गया। पड़ोस के लोगों ने बाल्टी से पानी डालकर आग बुझाने का प्रयास किया। कुसमा देवी ने बताया कि उसके घर में बुनियाद के लिए 30,000 रुपये रखे थे, वह भी जल गए तथा राशन, चारपाई, बिस्तर, अन्य घरेलू सामान भी जलकर राख हो गया।